Dear students, Assalamu alaikum. I am Gulam Nabi Mani. Today my topic is sound. This is the topic for class 8th subject science. आज मैं आपको एक क्वेश्चन पढ़ाने जा रहा हूँ. व्हाट आर द हार्म्स ऑफ नॉइज पोल्यूशन. मतलब हमें बताना कि हार्म्स ऑफ नॉइज पोल्यूशन क्या क्या होते हैं. देखो, ये नॉइज पोल्यूशन जो होता है ना, ये भी एयर पोल्यूशन की तरह ही खतरनाक है. तो नॉइज़ पोल्यूशन जब होता है तो हम क्या करते हैं, अगर कोई बच्चा कमरे में पढ़ रहा होगा तो जब आवाज़ हद से ज़्यादा बढ़ जाती है बाहर से, तो वो कुछ नहीं सुन पाता है, न पढ़ पाता है, और उसके कानों में वही साउंड गूंजता है, जिसकी वजह से उसको मेंटल डिसऑर्डर हो जाता है और वो कुछ नहीं पढ़ पाता है. दूसरी बात है कि अगर कोई आदमी सो रहा होगा, जब बाहर से बहुत ज़्यादा नॉइज़ होगी तो वो अच्छी तरह से सो नहीं पा रहा. और तीसरी बात है ये, अगर ज़्यादा शोर शराबा होगा बाहर से, तो जो भी लोगों में ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो जाती है. और तीसरी बात है, यानी कि अगर ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन होगा तो या ज़्यादा नॉइज़ होगी तो उससे हाइपरटेंशन हो जाता है. तो इसलिए हमें क्या करना है, हमें इस नॉइज़ पोल्यूशन को रोकना है. हमें ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने हैं ताकि हम इस नॉइज़ पोल्यूशन को कम कर सकेंगे. हमें अपने घरों के अंदर भी दरख्त लगाने चाहिए, ज़्यादा तादाद में नहीं, कम कम दूर दूर तादाद में, ताकि इससे भी नॉइज़ पोल्यूशन कम हो जाएगा. ठीक है. व्हाट आर द हार्म्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन? द हार्म्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन आर: नंबर 1, we cannot sleep well. Number 2, it causes hypertension and high blood pressure. बात समझ आ गई? Number 3, it causes many health disorders. इससे बहुत सारे डिसऑर्डर होते हैं मतलब हालत में. A person who is exposed to loud sounds continuously may get temporary or even permanent impairment ऑफ हियरिंग, यानी कि लॉस ऑफ हियरिंग हो जाएगा, वो यानी कि वो नहीं सुन पाएगा. दूसरा क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन नॉइज़ एंड म्यूजिक? ये दो चीज़ें हैं, नॉइज़ और म्यूजिक. नॉइज़ क्या होता है, आपको पता है, द अनप्लीजेंट साउंड्स, वो साउंड्स जो हमारे ईयर को, जो हमारी बॉडी को बर्दाश्त नहीं होते हैं, जिससे हमारी सेहत पर असर पड़ जाता है, और उसको कहते हैं नॉइज़. दूसरा होता है म्यूज़िक. म्यूज़िक वो चीज़ होती है, जब हम थक जाते हैं तो हम म्यूज़िक सुनते हैं, और म्यूज़िक सुनने के बाद हमारी बॉडी में क्या हो जाता है, हमारी यानी कि शरीर में, हमारे दिमाग में तो तंदुरुस्ती आ जाती है. तो ये म्यूज़िक होता है. और अगर हम किसी वक्त यानी कि हमारे मतलब दिमाग में कोई मतलब प्रॉब्लम होगी, टेंशन होगा, तो हम उस वक्त म्यूज़िक सुनते हैं, तो जिससे हमारा टेंशन दूर हो जाता है. तो नॉइज़ क्या होती है, टेंशन को बढ़ाती है, और म्यूजिक को टेंशन को घटाती है. तो व्हाट इज़ द नॉइज़? द अनप्लीजेंट साउंड्स, द अनप्लीजेंट साउंड्स are called noise. The unpleasant sounds are called noise because they are unpleasant sounds which a person does not want to hear, जो कोई इंसान सुनना नहीं चाहता है. म्यूजिक क्या, तो we know that some sounds are present for us called music. These sounds are present by musical instruments like sitar, guitar or music, sitar, guitar or music sound produced by humans, etc. But if these sounds becomes too louder, it becomes noise. Example: high volume of the radio, high value of the radio, etc. That's all for today. Thanks.